बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल देखा कि आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं एक मिनी कीबोर्ड की। ये कीबोर्ड मैंने दराज से ऑर्डर किया है और आज ये मुझे रिसीव हुआ है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एक बात बताता चलूँ कि जब मैं जिस शॉप से मैं ये लेने गया तो उनको मैंने बताया कि मेरा TCS आया है तो पार्सल मुझे दे दें। उन्होंने मुझसे पहले इसकी प्राइस पूछी तो मैंने प्राइस बताई। उन्होंने कहा कि आपकी चीज़ क्या है जो आपने ऑर्डर की थी। मैंने कहा कि कीबोर्ड है। तो उन्होंने कहा कि हमारे पास कीबोर्ड कोई नहीं आया, वो अभी आपका जो TCS है वो आया ही नहीं है। तो मैंने कहा कि आपके शॉप से मुझे पहले कॉल गई है कि आपका TCS आया हुआ है। तो पहले उन्होंने मुझसे मुकम्मल मेरा एड्रेस पता किया, मोबाइल नंबर पता किया, सब कुछ मतलब कि उन्होंने कंफर्म किया कि ये और किसी का ना हो। ये वजह ये थी कि ये बॉक्स था एक छोटा सा और इसमें कीबोर्ड था। तो वो भी हैरान थे कि इसमें कीबोर्ड कैसे आ सकता है। तो फिर उन्होंने मुझे नसीहत की कि आप लोग दराज से शॉपिंग ना की करें, ये दराज पर जो है चीज़ें 2 नंबर होती हैं। तो मैंने उन्हें कहा कि ठीक है, इसके बाद नहीं करूँगा क्योंकि मेरे पास इस वक्त टाइम नहीं था और मैं जल्दी में था। तो मैं ये उनको पेमेंट देकर ये अपना जो पार्सल था वो ले आया। और अब मैं आप लोगों से ये मैंने पहले अनबॉक्सिंग की हुई है तो मैं आपको दोबारा जो है देखते हैं किसमें क्या क्या है। सबसे पहले उन्होंने ये कीबोर्ड के बारे में उन्होंने सारी डिटेल बताई है कि इसमें इस कीबोर्ड में क्या क्या जो इसके फीचर हैं वो सब कुछ उन्होंने बताया हुआ है। और उन्होंने बताया कि ये कौन कौन सी चीज़ के साथ ये अटैच हो सकता है। ये मोबाइल के साथ हो सकता है, लैपटॉप के साथ हो सकता है और कंप्यूटर के साथ हो सकता है, LCD के साथ हो सकता है, मुख्तलिफ चीज़ों के साथ हो सकता है। तो इसके बाकी भी बहुत सारे फीचर हैं जो आपको नहीं बता सकता क्योंकि वो बहुत बड़ी वीडियो हो जाएगी। तो इसको हम साइड पर रखते हैं और इसके बाद देखते हैं आगे इसमें क्या है। ये है जी हमारा कीबोर्ड और इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। जी ये इनके साथ चार्जिंग के लिए पिन दी है जी, केबल दिया। और इसके बाद ये है हमारा कीबोर्ड। ये कीबोर्ड हमारे CPU को चलाएगा, हमारे कंप्यूटर को चलाएगा। सामने कुछ भी नहीं होगा, ना ही माउस होगा और ना ही कीबोर्ड होगा। ये माउस भी ऊपर लगा हुआ है और कीबोर्ड भी। तो ये बहुत ही इजी है। इसके साथ जैसे हम मोबाइल पर टाइपिंग करते हैं इस तरह होती है और ऊपर माउस भी चल जाता है। इसके अलावा अगर आपके पास कोई ऐसी TV है जिसका रिमोट नहीं मिला, कहीं से भी नहीं मिला, तो आप ये खरीद सकते हैं। ये हर एक TV के साथ अटैच हो जाता है। तो बहुत ही अच्छे इसके फीचर्स हैं और हम इसको आप कंप्यूटर के साथ अटैच करते हैं और आप लोगों को दिखाते हैं कि इसके ये यूज़ कैसे होता है। तो मैं आप लोगों को यही रिकमेंड करूँगा कि आप लोग ये खरीदें। एक जो आपका सेटअप है वो बहुत नाइस सा बन जाएगा। मेरा तो ये अभी घर बना हुआ है क्योंकि मैंने अभी अपने कमरे की जो अभी सेटिंग्स अभी करनी है तो इंशाल्लाह बहुत जल्द वो भी करूँगा। और ये आप देख सकते हैं कि सिर्फ LCD पड़ी हुई है, इसके अलावा CPU मैंने नीचे रखा हुआ है और ऊपर सिर्फ LCD और कीबोर्ड के साथ ही माउस। तो बहुत ही सिंपल सा ये आपका जो टेबल होगा, सामने सिर्फ एक LCD पड़ी होगी और सामने ये छोटा सा रिमोट वो भी आपने ऐसे हाथ में पकड़ा हुआ होगा। या फिर अगर आप वैसे रखना चाहते हैं तो वैसे आप सामने रख सकते हैं। बहुत ही अच्छा और सिंपल सा रहेगा। तो इसमें काफ़ी सारे फीचर्स हैं। गेम वाला ऑप्शन भी है, इसमें गेम भी खेल सकते हैं। उसके अलावा TV के लिए जो अलग बटन दिए गए हैं, कीबोर्ड का जो फुल कीबोर्ड है सेम वही कीबोर्ड है और बहुत अच्छा है। इसलिए ये मैंने इसलिए खरीदा था क्योंकि सबसे पहले मैं आप लोगों को एक फ़ोटो दिखाता हूँ जो कि पहले मैं ये अपना ये मेरे साथ इस तरह का कोई काम करना चाहता था कि बहुत सिंपल सा लगे। तो पहले मेरे पास जो बड़ा कीबोर्ड था वो था और मैंने उसको तोड़ा और उसको तोड़कर उसमें से जो वो पतली सी होती है जिसके ऊपर वो बटन होते हैं वो दोनों जो
पत्रियाँ थी वो मैंने यहाँ पर लगाई थी और उसको यहाँ पे पेज के साथ लगा दी, लेकिन वो मेरा जो काम था वो कामयाब नहीं हुआ। तो फिर उसको मैंने ख़त्म कर दिया और उसके बाद मैंने ये सर्च किया और मैंने ये बाय किया। ये वीडियो मैंने आज ये बाय मैंने किया था, काफ़ी दिन पहले मैंने किया था, तो मैंने इसको थोड़ा यूज़ किया है, उसके बाद आप लोगों को बता रहा हूँ। क्योंकि मैं उसी वक्त भी वीडियो बना सकता था, लेकिन उस वक्त मुझे इसके बारे में नहीं मालूम था। हाँ, ये है तो अच्छा, लेकिन इसका काम क्या ये काम सही करेगा या फिर नहीं काम करेगा, ये मैंने देखना था। तो इसके लिए मैंने 2-3 दिन जो है इसको सही ट्राई किया है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा है। अगर आप लोग इसे खरीदना चाहते हैं तो मैं इसका ड्राफ्ट से इसका लिंक जो है और डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप वहाँ से ये खरीद सकते हैं। तो चलते हैं, इसको अटैच करते हैं कंप्यूटर के साथ और देखते हैं कि ये इसका जो हम चलाते हैं तो वो किस तरह यूज है। जब मैंने ये ऑर्डर किया था तो मुझे ऐसा लगा कि ये शायद खिलौना था है, लेकिन जब मैंने इसको इस्तेमाल किया तो मुझे ये बहुत अच्छा लगा। इसमें जो अगर देखा जाए तो इसमें बैक साइड पर बैटरी है और इसके साथ ये एक USB जो केबल्स होती है वो है। सिंपल ये हमने अपने जो USB वाली बोर्ड होता है CPU के साथ, उसमें हम ये अटैच करेंगे और इसके बाद इधर से हम ऊपर एक बटन लगा हुआ है, इसको हम ऑन करेंगे और वो ऑन हो जाएगा। तो इसको मैं पहले CPU में लगा देता हूँ और फिर मैं आप लोगों को ये ऑन करके दिखाता हूँ कि इसका जो यूज़ है, ये कितनी इसकी स्पीड है, किस तरह ये काम करता है। तो मैंने वो उसकी पिन लगा दी है और इसके बाद मैं इसको ऑन करता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं जो ब्लू लाइट है वो ऑन हो गई है। तो इसके बाद हम जब राइट क्लिक करेंगे तो इस साइड वाली लाइट जलेगी, अगर हम लेफ्ट क्लिक करेंगे तो इस साइड वाली, वो हमें बता देगा कि आपने क्लिक किया है। तो मैं इसको यूज़ करता हूँ। आप ये देख सकते हैं कि ये आप जब भी क्लिक करते जाएंगे उधर पिन लगाते जाएंगे और इसको ऑन करते जाएंगे तो वो खुद ब खुद जो है ये कनेक्ट हो जाएगा। और इसकी स्पीड आप देख सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा स्पीड है इसकी, मतलब कि माउस जितनी है जैसे उसका माउस अटैच होता है तो जितनी इसकी स्पीड होती है सेम जितनी इसकी स्पीड है। इसके अलावा मैं आप लोगों को इसका कीबोर्ड जो है वो दिखा देता हूँ। इसका मैं रीनेम करता हूँ, ये आप लोगों को दिखाता हूँ। हम जैसे मोबाइल पर टाइप करते हैं इस तरह हम सेम टाइप कर सकते हैं और बिल्कुल मतलब कोई इसमें मिस्टेक नहीं हो रही। मतलब जैसे ये दिखने में छोटा सा लग रहा है, मैंने जब खरीदा था तो मुझे ऐसा लगा कि मैंने ये ऐसे पैसे ही ट्राई कर दिया, लेकिन ये बहुत अच्छा रहा मेरे लिए। तो इसलिए मैंने आप लोगों के साथ ये वीडियो बनाकर शेयर किया कि आप लोग भी इसको खरीदें और इससे खूब फ़ायदा उठाएं। ये बहुत सिंपल है। इसमें अगर हम कीबोर्ड पर जब हम कंप्यूटर पर काम कर रहे होते थे जल्दी जो है हम थक जाते हैं एक जगह पर बैठ कर, लेकिन ये सामने LCD पड़ी हुई, हम इजीली इसको माउस को कीबोर्ड और माउस दोनों को उठाकर कहीं भी लेकर जा सकते हैं। और ये बहुत इजी है, छोटा सा है। जिस तरह हम मोबाइल पर टाइप कर रहे होते हैं सेम इसी तरह इस पर भी हमने टाइप करना है। बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अगर आप मैं इसके बाद ये चाह रहा हूँ कि इसी तरह के एक LCD मोबाइल है, इस पर मैं सर्च कर रहा हूँ, अगर मुझे अच्छी मिलती है और मैं वो इस तरह की छोटी LCD और जो इसी तरह जिसके साथ केबल वगैरह ना हो, बिल्कुल अटैच होती हो ब्लूटूथ के साथ, जिस तरह इसकी पिन लगी है और ये अटैच हो गया, इसी तरह LCD भी एक छोटी सी हो तो ये बहुत ही आसान हो जाएगा, लैपटॉप से भी इजी काम हो जाएगा। बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। अल्लाह हाफ़िज़।